राजेंद्र सर। कहाँ का रहे वाला हुआ? चंद्रभानपुर। कौन गाँव है? ग्राम चंद्रभानपुर। अच्छा, क्या मामला यहाँ पर? मामला साहब जो कि कोटेदार के है। कौन तहसील है? तहसील जो कि लालगंज है। का मामला आज लोगन कमिश्नर साहब के यहाँ लगा? ये साहब जो कि कोटेदार जो कि राजदेव मिश्रा हमारे गांव चंद्रभानपुर के हैं, वो सर जो कि 3 महीने से राशन नहीं दे रहे हैं। वो जो कि अंगूठा लगवा ले रहे हैं जो कि, और जो कि तेल के नाम पर जो कि राशन नहीं देते हैं। क्या किसी ग्रामीण को राशन नहीं देते हैं? कुछ लोग जी नहीं, किसी को नहीं दिए हैं सर। जितने लोग आए हैं कि सर जो कि इतने लोग को भी जो कि नहीं दिए हैं, और प्लस जो कि गांव में भी जो कि अभी लोग पड़े हुए हैं। कब से और ये सर जो कि 3 महीने हो गया सर। तो पात्र लोग हैं जिनको नहीं दे रहे? जी पात्र लोग हैं। क्या करते हैं सर जो कि घर पर जो कि खेती बाड़ी करते हैं, उनके पास कुछ मजदूरी करते हैं सर। क्या कहते हैं? राशन क्यों नहीं देते? वो सर कहते हैं, वो सर कहते हैं कि हम जो कि राशन जो कि नहीं देंगे, आप लोग को जो करना है करिए। हमको जो कि जनता ने कहा है खाने के लिए, हम खाएंगे। पैसा हम अधिकारियों को देते हैं। तो कमिश्नर साहब क्या कहेंगे आपसे? कमिश्नर साहब कहे कि हम उनके जो कि 1 सप्ताह में जो कि जाँच कराएंगे सर। टीम तैयार कर वो राजदेव मिश्रा लगाते हैं सर। वो कहते हैं हम लोग अब नहीं जा रहे हैं ना, जब इस बार जो कि हम लोग जो कि अंगूठा लगाने नहीं गए, क्योंकि जब बार बार जो कोई अंगूठा लगवा के राशन नहीं देते हैं, इसलिए जो कि हम लोग कहे जो कि अंगूठा जो कि नहीं लगाएंगे। इस जनवरी के जो कि हम लोग अंगूठा जो कि नहीं लगाए। 3 महीनों से अंगूठा लगवा रहा, राशन किसी को नहीं किसी को नहीं दे रहा सर। तेल के नाम पर